कच्चे टमाटर से परेशान हो? उन्हें पेपर बैग में रखो, साथ में एक केला डाल दो और बंद करके छोड़ दो। केले की गैस करेगी कमाल, टमाटर खुद ही जल्दी पक जाएंगे। लहसुन छीलते छीलते थक गए, एक जार में डालो, ढक्कन बंद करो। देखो छिलके खुद अलग, बिना मेहनत। आपके चावल हमेशा चिपक जाते हैं, उबालते समय 1 चम्मच नींबू रस या थोड़ा सा तेल डाल दो, चावल रहेंगे अलग अलग, होटल जैसे। आलू उबलने में बहुत टाइम लगता है, उन्हें छोटे टुकड़ों में काटो, पानी में थोड़ा नमक डालो और ढककर पकाओ। आधे समय में सॉफ्ट आलू तैयार। प्याज काटते ही आंसू आ जाते हैं? काटने से पहले 10 मिनट फ्रिज में रख दो। ठंडा प्याज कम गैस छोड़ेगा और आंखें रहेंगी सुरक्षित।